بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ویلکم ٹو دا آن لائن کلاس 10 کلاس امید ہے آپ خیریت اور عافیت کے ساتھ ہوں گے بیٹا ہم آج کے اپنے لیکچر میں جو ہے انشاءاللہ وہ باقاعدہ جو ہے آپ کے جو مضامین بھی تھے ظاہر ہے تو ان میں سے ہم نے تقریباً 4 جو مضمون تھے آپ کے وہ ہم نے کر لیے تھے جن میں سے علامہ اقبال قائد اعظم سب سے پہلے تھا آب زمزم اور اس کے علاوہ ہم نے محنت کی برکتیں یہ بھی کر لیا تھا ابھی ہمارا جو اب یعنی آج جس مضمون کو ہم انشاءاللہ جو ڈسکس کریں گے وہ ہے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک یعنی ماں باپ کے ساتھ آپ کا سلوک آپ کا رویہ جو ہے وہ کیا ہونا چاہیے تو اس کو باقاعدہ پہلے ایک تو آپ کی جو قواعد انشاء میں صفحہ نمبر 90 پہ جو ہے مضمون ماں باپ کے ساتھ سلوک اس کا جو صفحہ ہے 90 قواعد انشاء صفحہ 90 قواعد انشاء اس مضمون کے انشاءاللہ آج ہم ڈسکس کریں گے ٹھیک ہو گیا اردو قواعد انشاء اب سب سے پہلے میں اس کی ریڈنگ کرتا ہوں لیکن اس میں آپ کو پتا ہے کہ اس میں مضمون جو ہے وہ آپ کا چھوٹا ہوتا ہے اس کو ہم نے یعنی کہ بورڈ کے اکارڈنگ جو ہے کم سے کم 6 پیجز کا بنانا ہوتا ہے لیکن اب چونکہ اگر ایم سی کیوز میں بھی آئیں گے تو ہم نے پورے مضمون کو ڈسکس کرنا ہے تاکہ ساری باتیں ہمارے سامنے آئیں تو اس میں سے ہی ہم جو ہے وہ یعنی ایم سی کیوز کی شکل میں جو ہے وہ حل کر سکیں اسے ایک دفعہ اس کی ریڈنگ ہوتی ہے ان شاء اللہ پھر اس کو میں تفصیل سے اس کے پوائنٹ کچھ لکھ دیتا ہوں اس کے مطابق ہم نے پورے مضمون کو یاد کریں گے ان شاء اللہ تو دیکھیں ماں باپ کے ساتھ سلوک ماں باپ جنہوں نے ہمیں جنا یعنی پیدا کیا اور پالا ہماری تربیت کی ہمیں پڑھایا انسانیت سکھائی دنیا میں رہنے کے آداب سکھائے اور زندگی کے اتار چڑھاؤ بتائے اللہ تعالیٰ کا حکم ہے اور والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سے حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ کون سا عمل خدا کو سب سے زیادہ محبوب ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نماز جو وقت پر پڑھی جائے انہوں نے پوچھا پھر پوچھا کہ اس کے بعد کون سا عمل کون سا کام خدا کو سب سے زیادہ محبوب ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اب یہ میں پوائنٹ آپ کو لکھواؤں گا انشاءاللہ بورڈ میں یعنی کہ آپ نے مضمون کی ہیڈنگ تو نہیں ہوتی لیکن پوائنٹ میں اس طرح لکھواؤں گا کہ تاکہ پوائنٹ سے آپ جو ہے نا وہ ایک ایک پوائنٹ کو ذہن میں رکھ کے اس سے آپ 2-3 لائنیں ایک پیراگراف جو ہے اس پوائنٹ میں لکھ پائیں تو اس سے آپ کو یاد کرنے میں آسانی ہوگی ایک موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ماں باپ ہی تمہاری جنت ہیں اور ماں باپ ہی دوزخ کہنے کا مطلب یہ ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ ان کی خدمت کر کے ان سے دعائیں لیں گے تو آپ کی جنت ہے خدا ناراض ہے ان کی خدمت میں آپ سے کوتاہی ہو گئی یا ان کو آپ نے پریشان کیا تنگ کیا اور ان سے بد دعا آپ نے لے لی خدا ناراض تو پھر آپ کا ٹھکانہ کیا ہوگا جہنم ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے کا یہ مطلب ہے ایک موقع پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو آدمی یہ چاہتا ہے کہ اس کی عمر دراز ہو اور اس کی روزی میں کشادگی ہو اس کو چاہیے کہ اپنے ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرے ایک دفعہ ایک آدمی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر اپنے ماں باپ کی شکایت کی کہ وہ جب چاہتے ہیں میرا مال لے لیتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے باپ کو بلوایا تو ایک بوڑھا کمزور شخص لاٹھی ٹیکتا ہوا حاضر ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے پوچھا تو اس نے کہنا شروع کر دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک زمانہ تھا جب یہ کمزور اور بے بس تھا اور میں مجھ میں طاقت تھی میں مالدار تھا اور یہ خالی ہاتھ تھا میں نے کبھی اس کو اپنی کوئی چیز لینے سے منع نہیں کیا تھا آج میں کمزور ہوں اور یہ توانا تندرست ہے میں خالی ہاتھ ہوں اور یہ مالدار ہے اور اپنا مال مجھ سے بچا بچا کر رکھتا ہے یعنی اپنے بیٹے کے بارے میں گائے
बूढ़े की बातें सुनकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ना वो रो पड़े और आदमी से मुखातिब होकर फरमाया कि तू और तेरा माल तेरे बाप के हैं, यानी कि तेरा जो माल है वो जैसे ही तेरा है वैसे ही उस पर हक तेरे बाप का भी है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान मजीद में फरमाया कि अगर माँ बाप बूढ़े हो जाए तो उन्हें उफ तक ना कहो, वला तकुल लहुमा उफ्फ वला तनहरहुमा, कि उफ तक भी बोलना या कुछ कहना तो दूर की बात है, उनकी कोई बात अगर आपको नागवार गुजरती है तो उनको आप उफ जो एक यानी कि ऐसी कैफियत में होता है यानी जिसको कहते हैं कि तंग आकर परेशान आकर या बेजार होकर उफ जो लफ्ज़ कहते हैं उस लफ्ज़ के कहने से भी मना किया है वालदैन को। अच्छा, जाहिर है कि औलाद पर माँ बाप के हुकूक ऐसे हैं कि इनका अदा करना ही औलाद के लिए मुनासिब है ताकि जहाँ वो अपने माँ बाप की इताअत फरमाबरदारी और खिदमत गुजारी में मुनफरद और मिसाली बेटा बने, इसकी औलाद भी इससे वैसा ही नेक सलूक करे और इसका बुढ़ापा भी अपने माँ बाप की तरह अच्छा गुजरे। ठीक हो गया, ये हो गया हमारा मजमून वो जो इस बुक में दिया हुआ है, लेकिन ये मजमून होता है छोटा। अब हम इसे कुछ पॉइंट बोर्ड पर लिखते हैं और पॉइंट को हम जो है ना उस पॉइंट को यानी कि पूरा हमें एक्सप्लेन करना, उसको पूरा बयान करना, दो लाइनें होते हैं तीन लाइनें होते हैं, जिससे क्या होगा हमारा मजमून कुशादा होगा, हमें याद करने में भी आसानी होगी और इंशाल्लाह हम मजमून पूरा जो है अच्छे से याद भी कर पाएंगे। तो देखिए बेटा, सबसे पहली बात यह है कि मजमून आप अगर कोई भी मजमून लिखना चाह रहे हैं ना तो अच्छी बात है, अच्छा एक्सप्रेशन ये होता है कि उस मजमून को आपको अगर कोई शेर उसके मुताबिक आता है कोई अच्छा सा शेर तो आप उसको शेर से शुरू करें। तो वालदेन के बारे में भी हमें जो शेर है उससे शुरू करते हैं कि दफ्तर हस्ती में थी जरी वर्क तेरी हयात, दफ्तर हस्ती में थी जरी वक्त हयात, दफ्तर हस्ती में रहती थी जरीन वर्क तेरी हयात, जरीन सॉरी वर्क तेरी हयात, दफ्तर हस्ती में थी जरीन वर्क तेरी हयात, थी सरापा तीन व दुनिया का सबक तेरी हयात, थी सरापा दीन व दुनिया, थी सरापा दीन और दुनिया का सबक तेरी हयात, का सबक तेरी हयात। किसके बारे में बात हो रही है? वालदेन के बारे में हो रही है। तो यानी कि दफ्तर हस्ती में थी जरीन वर्क तेरी हयात, थी सरापा दीन और दुनिया सबक तेरी हयात। ठीक है, अब हम आते हैं कि अपने मजमून को याद कैसे करें, उसे कुछ पॉइंट में यहां पर लिख देता हूं। सबसे पहली बात जो है कि हकूक दो किस्म के हैं, दो किस्म के हैं। नंबर एक क्या है? हकूकुल्ला, और दूसरा क्या है? हकूकुल इबाद। हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद, हकूकुल्लाह से मुराद के अल्लाह ताला के जो हकूक उसके बंदे पर हैं। दूसरे नंबर पे क्या है? हकूकुल इबाद, और हकूकुल इबाद का मतलब होता है कि इंसानों के इंसानों पर हकूक। फिर दूसरी बात कि हकूकुल्लाह जो है इसमें कोई ये हरगिज इसका मतलब ये नहीं कि हकूकुल्लाह में हम जो है ना वो खुदा ही कर सकते हैं या करें, लेकिन हकूकुल्लाह में खुदा ना हस्ता अगर बशरियत बहसीत बशर जो हमसे कोई कोताही हो जाती है अगर, तो उसमें रियायत है यानी अल्लाह ताला अपने फजल और करम से जो है वो माफ़ कर सकते हैं, लेकिन हुकूकुल इबाद में अल्लाह ताला की ज़ात भी माफ़ नहीं करेगी क्योंकि जब तक आपने उस बंदे का हक अदा ना किया हो। तो लिहाजा आपको पता चलेगा हुकूकुल इबाद का जो मामला है हुकूकुल्लाह से भी ज्यादा संगीन है। ठीक है, अब हम देखते हैं हुकूकुल इबाद में हम देखें हुकूकुल इबाद में सबसे ज्यादा हकूकुल इबाद में सबसे ज्यादा हक किसका है? वालदेन का है, वालदेन का है। ये एक नंबर आ गया। अब हकूकुल्लाह में सबसे ज्यादा हक जो है वह वालदेन का है। अब हम देखते हैं सूरह हकूकुल इबाद में
दो किस्में थी, अकुकुल्ला अकुकुल एक बार। दूसरी बात कि फिर वालदेन के साथ जो है इताअत या वालदेन की फरमान बरदारी है इसके मामले में अल्लाह ताला ने क्या क्या कहा है। तो दूसरा पॉइंट हम लिख लेते हैं, अल्लाह ताला अल्लाह सुभान व तआला कहा नहीं, अल्लाह ताला के एक नहीं क्योंकि ज्यादा इरशादात है, इरशादात वालदेन अल्लाह ताला के इरशादात वालदेन के साथ उसने सलूक वालदेन के साथ उसने सलूक या फिर अच्छा रवैया या कुछ भी उसने सलूक हुआ अल्लाह ताला के साथ उसने सलूक, ये एक पूरा पॉइंट है। फिर ये तो सिर्फ ये है कि अल्लाह ताला का जो इरशाद अल्लाह ताला के जो इरशादात है वो इरशाद हम आगे डिस्कस करेंगे। तो जाहिर है इसमें हम कम से कम भी एक पैराग्राफ लिख सकते हैं, इस पॉइंट में भी एक पैराग्राफ कि हुकुकुल्लाह और हुकुकुल इबाद किसको कहते हैं, हुकुकुल्लाह से मुराद है। पहले लाइन का पॉइंट लिख लेता हूँ फिर इनको जो है एक्सप्लेन कर दूँ। तीसरे नंबर पे है कि हजरत मोहम्मद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैहि वसल्लम के इरशादात वालदेन के साथ वालदेन के साथ हुस्न सुलूक हुस्न सुलूक के बारे में हुस्न सुलूक के बारे में। आगे हम एक पॉइंट ये लिख लेते हैं, मकाफात अमल मकाफात अमल, ठीक है ये भी एक पॉइंट हो गया है। आगे हम लिख लेते हैं पांचवें नंबर पे, औलाद के फराइज, यानी कि बच्चों के उनके वालदेन के बारे में क्या क्या फराइज है। फिर आगे हम एक पॉइंट लिख लेते हैं कि वालदेन जन्नत में जाने का जरिया, और साथ में हम ये लिख देते हैं बल्कि इसी में आगे लिख देते हैं यानी जन्नत में जाने का जरिया, लेकिन ये भी हम लिखते हैं कि जन्नत में जाने की जगह जैसे कि हदीस पाक में है कि वालदेन की वालदेन की इताअत करके जन्नत में भी जा सकते हैं बंदा, उनकी नाफरमानी करके खुदा नास्ता जहन्नम में भी जाने का सामान कर सकते हैं बंदा। तो इसी के आगे लिखते हैं वालदेन जन्नत में जाने का जरिया और जहन्नम में जाने का भी जरिया, ठीक है। आगे है अगर वालदेन में से कोई एक ना हो तो ये भी पॉइंट हम ले लेते हैं, इसमें पूरी बात चला कर सकते हैं कि वालदेन दोनों या कोई एक अगर फौत हो जाए तो एहसान सवाब एहसान सवाब कह देंगे। अभी इसमें इनमें और पॉइंट बन सकते हैं जैसे कि
सात है, तो आठवां नंबर हम आगे यहां पे रख लेते हैं के हाला जो है वो वालदा की जगह है, हाला वालदा की जगह है या वालदा की तरह है, वालदा की तरह है और चाचा जो है वो वालिद साहब की तरह है, तरह है। ठीक है, और आगे है दसवें नंबर पे हम लिख लेते हैं माशरे में वर्देन के साथ रवैया इज्जत कमाने का अहम जरिया है। ये कैसे ये मैं आपको बताता हूं। अब जो है ये कुछ पॉइंट मैंने लिखे हैं इसलिए क्योंकि आप ये पॉइंट अगर देखेंगे तो इनको एक्सप्लेन करना आपके लिए आसान होगा इंशाल्लाह। तो ठीक है, तो अब ये देखिए पहला इसमें पॉइंट था आपके सारे रेडी भी होगी थी कि हुकूक की दो किस्में हैं, एक होते हैं हुकूकुल्ला और एक हुकूकुल इबाद। हुकूकुल्ला में आपको कहा कि कमी पेशी हो तो बर्दाश्त हो सकती है, लेकिन हुकूकुल इबाद जो है उसमें अल्लाह ताला ने भी उस बंदे को उस टाइम तक माफ नहीं करना जब तक कि वो उस बंदे का जिसका हक तलब किया हो, जिसका हक उसने अदा ना किया हो, तो वो माफ ना करे। फिर हम आते हैं हुकूकुल इबाद में, फिर सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट, सबसे ज्यादा जो अहम हकूक है यानी जो मुस्तहिक है हमारे हकदार जिसको कहा जाते हैं वो है हमारे वालदेन, क्योंकि वालदेन ने बचपन में बच्चे को किस तरह पाल पोस कर बड़ा किया, यहाँ तक कि वालदा ने खुद तकलीफें बर्दाश्त की होती हैं, जिस्मानी तकलीफ के साथ साथ उन्होंने जो है वो खुद को तंगियों में रखा, खुद को मतलब सख्तियों में रखा, लेकिन बच्चे को जो है वो सहूलियात फराहम की है, खुद गीले बिस्तर में सोकर बच्चे को सूखी जगह पर सर्दियों में डालती रही है, और बच्चे की खुशी में वालदा और वालिद जो है वो खुश होते थे, अपनी जो जो जज्बात या सब चीजों को कुर्बान कर देते थे अपने बच्चे की खुशी पर। तो ये सब अमला जो अमल थे उससे गुजर कर अब बच्चा जब जवान होते थे और बच्चे को फिर वही जो प्यार मोहब्बत जो वालदेन ने बच्चे को बचपन में दिया होते हैं बुढ़ापे में जाकर वालदेन भी जाहिर है बच्चों की सी कैफियत हो जाती है। अब फिर बच्चे की बच्चे का हक होता है कि वो अपने वो वाले हकूक को जो है अदा करने की कोशिश करे, तो बच्चा कर तो नहीं सकता जितनी मर्जी खिदमत करे। फिर अल्लाह ताला के इरशादात जो है कि अल्लाह ताला ने अपने प्यारे सल्लम और खुद अल्लाह ताला ने वालदेन के साथ हुस्ने सलूक के बारे में क्या क्या इरशाद फरमाया, और यानी आयात इंशाल्लाह में इन पॉइंट के बाद जो वो आयात भी हमें कुछ लिख लेते हैं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वालदेन के साथ हुस्ने सलूक के बारे में क्या क्या फरमाया, उसके अलावा मुकाफात अमल क्या है कि जैसा किसी के साथ करोगे जैसा करोगे वैसा करोगे। अगला पॉइंट है औलाद के फराइज के, औलाद क्या कुछ करे वालदेन के लिए, क्या करे वालदेन जन्नत में जाने का जरिया और जहन्नम में जाने का भी जरिया, के वालदेन की फरमाबरदारी करेंगे इताअत करेंगे तो उनसे दुआएं लेंगे और आप जन्नत में जाएंगे, वरना अगर खुदा ना खास्ता उनसे बददुआएं लेंगे उनकी जो नाफरमानी करेंगे तो फिर जहन्नम में जाने का जरिया, और ये बाकायदा हदीस पाके इंशाल्लाह नेक्स्ट में जो है वो ये हदीस में जब मेंशन होगा। वालदेन ये दोनों में से कोई एक अगर फौत हो जाए तो उसके इसाले सवाब के लिए आपने क्या करना है, दुआ करनी है उनके इसाले सवाब के लिए। ये भी हदीस हदीस पाक में है कि आपसे सल्लम से आकर एक बंदे ने पूछा था, उसने फरमाया कि अगर दोनों ये दोनों में से कोई एक अगर चला गया तो उनके साथ यानी उनके लिए सारे सवाब उनके लिए दुआएं नेकियां करते रहेंगे तो उनकी रूह को
इससे फायदा कौन सा रहेगा। खाला और वालदा की तरफ जो है ये इशारा इशारा किया कि वालदा अगर ना हो तो फिर जो वालदा की बहन है खाना है वो भी वालदा की जगह होती है। इसका इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मैं बकायदा स्क्रीन बोर्ड पे लिखूंगा। फिर वालिद ना हो तो जो चाचा है या फिर चाचू ताया हो जो है वो क्या है वालिद की जगह है। माशरे में आप अगर अपने वालदेन की इज्जत करेंगे तो अल्लाह ताला आपको भी इज्जत देगा, जैसे कभी वैसे बने। जब किसी की इज्जत करेंगे तो आपको भी इज्जत मिलेगी। अभी हमारा टाइम ओवर हो गया, इंशाल्लाह अगले लेक्चर में इसको अच्छे से मैं एक्सप्लेन करूंगा। जो अल्लाह ताला के इरशादात हैं बकायदा रेफरेंस इंशाल्लाह मैं बोर्ड पे लिखूंगा, हदीस पाक के भी कुछ हवाले होगा और बाकी जो जो पॉइंट है इंशाल्लाह वहीं से आगे इस पर डिस्कस करेंगे। अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।